एशिया के अंदर सबसे बड़ा किला यह तेरह किलोमीटर का किला राजस्थान हमारा राजाओं का स्थान चार भागों में डिवाइड है मेवाड़ में मारवाड़ में शेखावटी और हड़ौती में तो किला भी तीन भागों में डिवाइड है जिससे गाँव में हम लोग रहते हैं दूसरा देखने की जगह अपन लोग देख रहे हैं और तीसरा फॉरेस्ट के बाहर से बाहर से गाड़ी गुजरेगा ओके सर तो पूरे किले में राजाओं का रास्ता सत्तावन राजाओं का सत्ताईस बार है ना सर उनमें से आक्रमण हुआ है तो तीन बार मुगल सेना विजय प्राप्ति को भी है ना बड़ा सर अकबर बहादुर शाह अलाउद्दीन खिलजी तो तीनों बार तीन बड़े भैया राजाओं का समय सत्य बढ़ता चलते अरबिया तेरह सौ तीन में अरब अरब सर रानी पद्मी ने सर सोलह हजार राशियों के साथ में जोर किया खिलजी ने और पूरे किले को खंडित किया तो हिंदू धर्म के अनुसार अपन खंडित मूर्ति का पूजा पाठ अपन लोग नहीं करते तो पूरे किले के अंदर एक मंदिर राजाओं ने बनवाए चोरे से पानी के तालाब बनाए दो बड़े टावर बनाए एक रानी का महल और तीन बड़ी हवेलियाँ इन सबको अरबिया आपको घूमने के लिए समय घूमने के लिए समय चाहिए दो से ढाई दिन का चालीस रुपये के टिकट में अपन को दो घंटा आराम से मान के चलो जो जो पॉइंट है वो आपको चालीस रुपये के टिकट में देखने को मिले ओके सर सुने के आपके गुजरात के बप्पा रावल ने लगभग आज, आज से 1200 वर्ष पहले इस मंदिर का निर्माण करवाया ना सर गुजरात के अरसर बप्पा रावल ने 1200 वर्ष पहले इस मंदिर को बनाया तो उनकी तरफ से उन्होंने भगवान विष्णु के इस मंदिर में प्रतिमा लगवाई तो इस मंदिर का 503 साल तक पूजा पाठ हुआ तो 1303 सौ तीन में अरसर इस मंदिर को जब खंडित किया तो खंडित मूर्ति का सर पूजा पाठ अपने हिंदू धर्म में नहीं करते तो इस मंदिर को वापस अनाम सर चौदह में राणा कुंभलगढ़ के राजा कुंभा अरे सर उन्होंने इस मंदिर को वापस रिपेयर किया तो खंडित मूर्ति को हटाया और उनकी तरफ से अनाम सर लाया मूर्ति लगा दिया राधा कृष्ण बलराम का सर जब इस मंदिर को डी रिपेयर किया तो दो फेमस मंदिर का डिजाइन दिया आपके गुजरात सोमनाथ मंदिर का आगे कैसे hmm. है सर। और पीछे का उड़ीसा जगन्नाथ पुरी का टेम्पल को डिजाइन दिया है सर तो इस मंदिर में आपको कैसे प्रूफ होता है आज भी पहले विष्णु भगवान की मूर्ति थी है ना मैडम सर ताकि विष्णु भगवान की अपने हिंदू धर्म में गरुड़ सवारी होती है तो मंदिर के सामने देखो ब्लैक कलर की गरुड़ की, की मूर्ति आज भी है तो ना इसी के पास में एक छोटा वाला मंदिर देखते हो सर ये मीराबाई का मंदिर है ना सर जो मीराबाई थे ना कृष्ण की भक्ति किया करते थे मीरा भाई इसी मंदिर के अंदर कृष्ण की भक्ति करते थे देवर ने राजा भोज के के देहांत हो गया तो भाई को को सती होने का समय मारने लिए सोने के पहले मैं जहर दिया वो इसी मंदिर में दिया तो अमृत के रूप में बदला दूसरी बार फूलों की टोकरी में ना सर काले को ना सर का बहुत बार प्रयास किया तो मीरा भाई से द्वारा देश चलेगी कृष्ण की, की मूर्ति लेके चारों धाम की यात्रा के लिए और तो मंदिर में जाते हुए सभी ने देखा पर बाहर रहते हुए किसी ने नहीं देखा सर इसलिए आज भी ऐसे कहते कि दो स्त्री का जन्म प्रमाण पत्र है देव बड़ी का प्रमाण पत्र नहीं एक तो सर सीता माता जमीन के अंदर समय मीरा भाई कृष्ण की मूर्ति के अंदर इसलिए जेड़ जाता बड़े के रन वो कर नाच गाना भगवान वस्त्र पहनना साधु संतों के साथ उठना काटना

વિષ્ણુ ભગવાનનું વાહન છે ગરુડ એ છે અને આ મંદિરની અંદર રાધા કૃષ્ણ અને બલરામ બિરાજમાન છે એના દર્શન કરીએ અને ત્યાર પછી આપણે જઈશું જ્યાં કૃષ્ણ અને મીરા છે કૃષ્ણ જોડે રાધા જ હોય પણ આ એક જ મંદિર એવું છે કે જ્યાં કૃષ્ણ સાથે મીરા છે આ ચિત્તોડગઢના કિલ્લા વિશે ગાઈડે આપણને બહુ સારી રીતે સમજાવ્યું હવે પછીના વિડીયોમાં હું હવે જે અમે જોવા જઈશું એ પોઈન્ટ તમને બતાવીશ અને એમાં છે રાણી પદ્મિનીનું જોરસાન અને એમનો મહેલ તો હવે પછીનો વિડીયો પણ તમે જોવાનું ભૂલતા નહીં